हेलो गाइस, आज हमारे पास ये स्प्लेंडर बाइक आई है और आप देख सकते हो कितनी बुरी तरीके से इसका चेसिस डैमेज है। तो गाइस देख सकते हो यहाँ से सारा अंदर जा चुका है और ये काफ़ी ज़्यादा डैमेज है। तो गाइस इसके बाद आप इसे सीधी करेंगे और फिर आपको इसकी लास्ट वीडियो डालेंगे। तो गाइस आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब करें प्लीज़ एंड लाइक करें।